ये देखिए ये डेट किट है और इसका हम लोग बनाने वाले हैं एम्पलीफायर। तो देखिए ये है 120 रुपये वाला एम्पलीफायर बोर्ड किट। ये जानते हैं आप लोग कि ये बहुत कम आ देता है और आप लोग हम इसे तेज आवाज ये डेट किट से बजा कर दिखाने वाले हैं। तो फ्रेंड्स आपको ये क्या करना होगा आपको बता रहे हैं। तो फ्रेंड ये जो आईसी होती है इसमें ये देखिए ये पॉइंट है, इसमें का सबसे आखिरी वाला जो तार है उसमें हमने तार जोड़ दिया है। फिर उससे यहाँ से जोड़ कर निकाल दिया है। देखिए फिर ये वाला तार जो है ये LDR जो लिखा होता है ये आर में जोड़ दिए। देखिए सबसे आखिरी वाला तार में जोड़ दिए इसमें का एम्पलीफायर किट का। तो फ्रेंड ये देखिए हमारी कनेक्शन पूरा हो चुकी है और रेड वायर एक में ही जोड़ना है, क्योंकि अगर अलग अलग बैटरी अगर आप लोग करेंगे तो फिर नहीं हो पाएगा सही से। फिर देखिए तो फ्रेंड हम लोग कर दे रहे हैं फटाफट। तो फ्रेंड ये देखिए दिखा दे रहे हैं आप लोग को। देखिए बैटरी है, देखिए थोड़ा गड़बड़ हो गया है। देखिए ये स्टार्ट हो चुका है। आप लोग को ये स्पीकर है 3 वाट का, आप लोग इसको इसे चला कर दिखाते हैं। देखिए फ्रेंड्स देखिए। तो फ्रेंड्स turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands, and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. तो फ्रेंड्स ये आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, आप प्लीज़ सब्सक्राइब करें और लाइक करें और शेयर ज़रूर कर दीजिए।